हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। आज हमारे पास गाड़ी आई थी i20 पेट्रोल BS4, जिसमें इंजन चेक लाइट आ रही थी। हमने OBD स्कैनर लगाया। स्कैनर लगाने के बाद हमारे पास जो फॉल्ट कोड आ रहा था P2096 बैंक 1 सेंसर 2 का आ रहा था। तो हम आपको बताना चाहेंगे, हमने ये जो सेंसर चेंज किया है ये है हमारा बैंक सेंसर 2, और जो ऊपर ये कटोरी टाइप का होता है ये होता है बैंक सेंसर 1। हमने ये पूरा खोलने के बाद हमने पूरा असेंबली खोल के इसको लगा दिया है। आप देख सकते हैं हमारी गाड़ी की जो चेक लाइट की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू।